हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। ये मेरा छोटा सा अभी स्टार्ट किया है बकरियों का फार्म। ये देखें, मेरे पास कोई 8-10 बकरियां हैं। सिर्फ लोकल नस्ल है, कोई और ज़्यादा अच्छी भी नहीं, कोई इतनी बुरी भी नहीं। ये मेरा एक ब्रीडर है और मुझे कोई 4 महीने हुए हैं स्टार्ट किए हुए। ये बकरी मेरी तकरीबन 12 दिन पहले ब्याई है। 2 बच्चे दिए थे, एक मरा हुआ था और दोनों नर हैं। और ये एक कामोरे की क्रॉस है। ये एक इसका बच्चा है। दूसरी ये टेडी नस्ल में है। इसमें बस 5 से 6 दिन की देरी है। इसके थन वगैरह देखें, ये उतर आए हैं। और सबसे प्यारी मेरी बकरी ये है और मुझे सबसे ज़्यादा प्यार करने वाली भी यही बकरी है। तो इंशाल्लाह आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो इंशाल्लाह अल्लाह हाफ़िज़।